सियरा में आपको क्या इंजन ऑप्शन और क्या ट्रांसमिशन मिलेगा उसकी बात कर लेते हैं। ये यहाँ पे खड़ा है टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक वाला ऑप्शन, सीवीटी का इसमें ऑप्शन आएगा, और जो उसका मैनुअल है उसमें आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलेगा। अब एक बार इंजन की बात कर लेते हैं। और इंजन की बात करें तो भाई जो एक्सपेक्टेड है ना, इसमें आपको 2 इंजन ऑप्शन मिलेंगे। एक 1.5 लीटर का पेट्रोल जो कि भाई अबाउट टू लॉन्च है, जो आपको देगा 260 Nm का टॉर्क और 168 bhp, और जो दूसरा इंजन है वो इसमें डीजल, जो कि भाई आपका हैरियर और सफारी में भी ऑलरेडी आता है। तो ये है इसके इंजन ट्रांसमिशन का ऑप्शन। माइलेज की बात करें तो इन सिटी आपको भाई डीजल में लगभग 14 से 15 मिल जाएगी, हाईवे पे 20 के करीब मिल जाएगी। और वहीं बात करें इसके पेट्रोल की जो अबाउट टू लॉन्च है, वो आपको भाई सिटी में लगभग 12 से 13 दे देगा, और ऑन हाईवे आपको 18 से 19 दे देगा। तो आपको टाटा सियरा कैसी लग रही है और जो इंजन ऑप्शन कंपनी देने वाली है वो कैसे लग रहा है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं।